हेलो गाइस, वेलकम टू फूड फन एंड फैक्ट्स विद वर्षा इन हिंदी। आज हम बनाने जा रहे हैं नरगिसी कोफ्ता करी। ये नाम काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये होता एक तरह की एग करी होती है जिसके ऊपर जो चिकन कीमा होता है उसकी कोटिंग करते हैं। मसालेदार चिकन होता है मिन्स किया हुआ, उसकी कोटिंग करके उसे फ्राई करके फिर उसको ग्रेवी में डाला जाता है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक रेसिपी है। तो चलिए हम अब शुरू करते हैं और देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ मैंने चिकन कीमा लिया है। आपको मार्केट में ये मिल जाएगा, चिकन का मिन्स किया हुआ कीमा। इसके अलावा मैंने अंडे लिए हैं उबले हुए, मैंने 3 अंडे लिए हैं। एक बड़ा टमाटर कटा हुआ लिया है। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का मैंने ये पेस्ट बना लिया है। प्याज लिया है मीडियम साइज का कटा हुआ। हरा धनिया, नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और तेल लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमने कीमा लिया है, चिकन लिया है मिन्स किया हुआ, इसका मिक्सचर तैयार करते हैं। तो सबसे पहले इसमें सारे मसाले डालते हैं। मैं इसमें कटे हुए थोड़े से प्याज डालेंगे, ज़्यादा नहीं। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। हरा धनिया डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। धनिया पाउडर डालेंगे और ऑफ कोर्स नमक स्वादानुसार डाल देंगे। अब ये मिक्सचर, इसे अच्छे से मिला लेते हैं। पूरा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। मिक्सचर रेडी है। अब इसका थोड़ा सा हाथ में एक बॉल बना के ले लेंगे। अगर आपका ये मिक्सचर चिपकता है तो हल्का सा हाथ को गीला कर सकते हैं। इस तरह से हाथ में चपटा करके उसमें अंडे को डाल के इसे चारों तरफ से कोट करेंगे। चारों तरफ से अच्छे से इसे कवर कर लेंगे। देखिए, ये एक कोफ्ता बनके रेडी है। प्लेट को, जिस प्लेट पे आप ये कोफ्ता रखने वाले हैं, इस पे थोड़ा सा तेल लगा दें ताकि ये चिपके ना। अब इसी तरीके से दूसरे कोफ्ते बना लेंगे। कोफ्ते हमने बना के रेडी कर लिए हैं। तेल गरम कर दिया है। इसको अब हम एक एक करके फ्राई करते हैं। धीरे से डालें क्योंकि पूरा अंडा है और काफ़ी बड़ा कोफ्ता है ये। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमने देखिए फ्राई किया है। बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है ऊपर से जो चिकन है। ये कोफ्ते हमारे रेडी हैं। कोफ्ते फ्राई करके रेडी हैं। अब ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। तो एक दूसरे बड़ी कढ़ाई में मैं ग्रेवी बनाना शुरू करूंगी। इसे साइड रख देते हैं। अब हम उसी बड़ी कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। 2 टेबलस्पून करीब मैंने तेल डाला है। इसमें प्याज डाल देते हैं। हीट बढ़ा देते हैं थोड़ी। प्याज डाल देते हैं। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट डाल देते हैं और इसे फ्राई होने देते हैं। देखिए, ये अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज का जो मिक्सचर है ये कुछ हद तक फ्राई हो गया है, पूरा ब्राउन नहीं हुआ है अभी। इस टाइम पे मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ और बाकी के सूखे मसाले भी डाल देती हूँ ताकि वो भी अच्छे से तेल में फ्राई हो। तो उससे क्या होता है, कलर अच्छा आता है सब्जी का। धनिया पाउडर भी डाल दिया और ये धनिया भी डाल दिया, हरा धनिया। टमाटर भी डाल देते हैं। इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। यहाँ मैं गोड़ा मसाला यूज कर रही हूँ, इसलिए ये थोड़ा मोटा मोटा आपको लग रहा है। इसमें थोड़ा कोकोनट होता है। ये देखिए, ये ग्रेवी बनके अब रेडी हो गई है। इसे करीब 7 मिनट लगे पकने में। पक के एकदम इस तरह का
ऐसा टेक्सचर आने में, तेल छोड़ने लगी है ग्रेवी, ये परफेक्ट टाइम है। इस पे नमक डाल देते हैं स्वादानुसार। और अब जितना आप ग्रेवी को पतला करना चाहें उतना पानी डाल देते हैं इसमें। ये कोफ्ते इसमें एक एक करके डाल देते हैं और इस कोफ्तों को ग्रेवी के साथ करीब 5 मिनट ढक के पकने देते हैं ताकि ये अच्छे से मसाले ग्रेवी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लें। तो देखिए ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी नरगिसी कोफ्ता करी बन के रेडी है। देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है, अंडे के चारों तरफ चिकन अच्छे से पक गया है और ग्रेवी का कलर भी बहुत अच्छा आया है। इसी तरीके से आप बनाएं और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं आपको मिलती हूँ अगले एपिसोड में। बाय बाय।